हेलो दोस्तों, हमारे चैनल आयुर्वेद जंक्शन में आपका स्वागत है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि सर्दी के मौसम ने दस्तक दे दी है और मौसम ने बदलाव आना शुरू हो गया है। और आप सब जानते हैं कि इस मौसम में बच्चों से बड़ों तक सबको जुकाम की समस्या आम शुरू हो जाती है, परंतु कुछ लोगों को लो इम्यूनिटी होने के कारण बार बार जुकाम की समस्या होती रहती है। जुकाम के कारण गले तथा नाक के कई रोग भी हो जाते हैं और आंख तथा नाक से पानी बहता रहता है और कई बार तो जुकाम के साथ बुखार की समस्या भी आ जाती है। छोटे बच्चों में जुकाम के कारण नाक बंद, छाती जाम जैसी समस्या आम ही देखने को मिलती है। वैसे तो मार्केट में जुकाम की ढेरों दवाइयाँ उपलब्ध हैं, लेकिन आज हम कुछ ऐसे घरेलू आयुर्वेदिक नुस्खे लेकर आए हैं जिन्हें अपनाकर आप जुकाम की समस्या को दूर कर सकते हैं और जिनके इस्तेमाल से आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। पुदीने द्वारा इलाज। पुदीने की चाय बनाकर उसमें थोड़ा सा नमक डालें। अब चाय को गर्मा गर्म धीरे धीरे पिएं। आपको जुकाम में काफ़ी लाभ मिलेगा। लहसुन द्वारा इलाज। लहसुन की 3 कलियां लें और इनको आग में अच्छी तरह भून लें। अब इनको पीस लें और शहद मिलाकर इसका सेवन करें। आपको जुकाम में राहत मिलेगी। हींग द्वारा इलाज। थोड़े से पानी में हींग डालकर उसका घोल तैयार कर लें। अब इस घोल को बार बार सूंघने से पुराना जमा हुआ बलगम बाहर निकल आएगा और उस बलगम से आने वाली दुर्गंध भी दूर हो जाएगी। सरसों के तेल द्वारा इलाज। जब जुकाम काफ़ी पुराना हो जाता है तो नाक में से पीले रंग का जमा हुआ बलगम आने लगता है। कभी कभी तो बलगम के साथ हल्का खून भी आने लगता है। जब आपको ऐसा कोई लक्षण दिखे तो इसके इलाज के लिए आप सोते समय सरसों के तेल की 15 बूंदें हाथ पर डालें तथा उसमें 7 बूंदें पानी की मिला लें तथा उसे अच्छी तरह रगड़कर मिक्स करें। जब उसकी झाग बन जाए तो उसे अच्छी तरह सूंघें तथा नाक में लगा लें। आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। दालचीनी और शहद और अदरक द्वारा इलाज। सर्दी जुकाम के लिए दालचीनी, शहद और अदरक का मिश्रण रामबाण औषधि है। आप 1 चम्मच शहद लें, उसे हल्का गर्म कर लें। अब उसमें आधा चम्मच दालचीनी पाउडर और आधा चम्मच अदरक का रस मिलाएं। अब इस मिश्रण को पी लें। इसका इस्तेमाल सोते समय करें तथा इसके बाद कुछ ना खाएं पिएं। आपको काफ़ी आराम मिलेगा। नोट: छोटे बच्चों को ये मिश्रण उम्र के हिसाब से ही दें। हम आशा करते हैं कि आप हमारे द्वारा बताए नुस्खों का इस्तेमाल ज़रूर करेंगे और इनका लाभ उठाएंगे। ऐसे ही और आयुर्वेदिक नुस्खे का लाभ उठाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।